दोस्तों, बदलते मौसम के साथ सर्दी खांसी बहुत कॉमनली देखने को मिल रहे हैं। जब गर्मी का मौसम खत्म होता है और सर्दी का मौसम आता है तो उस बीच आपको छींकें बहुत ज्यादा आने लगती है, नाक से पानी बहने लगता है, नाक बंद होने लगती है, खांसी बहुत ज्यादा आती है, आपको बलगम आने लगता है। तो दोस्तों, इसको ठीक करने के लिए होम्योपैथिक में बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। मेडिसिन का नाम है अरेलिया रेसिमोसा 30, एकोनाई 30 और बेलाडोना 30। ये तीनों होम्योपैथिक मेडिसिन दोस्तों आपको दो दो बूंद जीभ पे डाल के इसको दिन में 3 बार आप इसको यूज करें। जो भी बदलते मौसम के साथ जो सिम्टम आपकी बॉडी में देखे जाते हैं, तो ये तीनों मेडिसिन उन सिम्टम को कवर करने में काफी मदद करती है।